अस्सलामुअलैकुम मेरे प्यारे दोस्तों। तो वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल मोहम्मद अवैस मेकन। तो जैसा कि आपने थंबनेल पे पढ़ लिया होगा कि आज हम आपको बताएंगे कि हम अपनी टिकटॉक की पोइट्री जो वीडियो बनाते हैं उसके बैकग्राउंड साउंड कैसे लगाएं। तो आज मैं बहुत ही आसान तरीके से आपको बताऊंगा कि हम टिकटॉक की वीडियो के बैकग्राउंड साउंड कैसे लगा सकते हैं, और बहुत ही आसान तरीका है, तो आपने वीडियो स्किप नहीं करनी। तो नए तमाम आने वाले यूज़र से गुजारिश है कि मेरे यूट्यूब चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और बेल के आइकन बटन को दबा दें ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। तो बिना टाइम वेस्ट किए चलते हैं हम अपनी वीडियो की तरफ। हाँ जी, तो दोस्तों हम आ गए अपनी मोबाइल स्क्रीन पे। तो सबसे पहले मैं आपको बताता चलूँ कि आपके पास एक ऐप होना चाहिए जिसके ज़रिए आप वीडियो को एडिटिंग कर सकते हैं। तो मैं आपको बताता चलूँ कि वो ऐप यानी कि हाईलाइट भी कर देता हूँ थोड़ा। उसका नेम है कॉइन मास्टर। हाईलाइट होगा जनाब, और इसको हम करते हैं जनाब ओपन हो गया। यहाँ से सबसे पहले हम अपनी वीडियो, क्योंकि हमने यूट्यूब की वीडियो को बनाना है तो इसके लिए जनाब हाईलाइट करता चलूँ कि सबसे पहले हमने इस प्लस वाले आइकन को प्रेस करना है। तो टिकटॉक की वीडियो के लिए हम यूज़ करते हैं जनाब 9.16 और इंस्टाग्राम वगैरह के लिए 1.1। और हमने क्योंकि बनानी है यूट्यूब की वीडियो तो इसके लिए हमें चाहिए होगा 16.9। ठीक हो गया। तो क्योंकि हमने बनानी है टिकटॉक की वीडियो तो हम प्रेस करेंगे जनाब 9.16 पे। ओके हो गया। यहाँ पे सबसे पहले मीडिया पे जाएंगे, मीडिया पे क्लिक करेंगे। जहाँ आपने अपनी वीडियो देखनी है, जहाँ पे आपने सेलेक्ट करके रखी हुई है, तो मैंने अपनी ये वीडियो बनाई है तो यहाँ से अपनी वीडियो हम कर लेते हैं सिलेक्ट। जहाँ से टिक के ऑप्शन पे करते हैं क्लिक, जहाँ पे आपने बैक कर लेना है, जहाँ पे वीडियो के ऊपर प्रेस करना है, और यहाँ पे आपने अपनी वीडियो ये जो साइडों पे ब्लैक कलर आ रहा है इसको ख़त्म करने के लिए आपने इस पे प्रेस करना है। ये प्रेस हो गया। यहाँ पे अपने अपनी दोनों उंगलियों से ऐसे इसको अपनी जगह पर सेट कर लेना है। यहाँ पे आपने प्रेस करना है जनाब ये इस जगह पे, तो हमारी ऑल वीडियो पे ये सिलेक्ट हो जाएगी। सिलेक्ट हो गई। अब हम अपना साउंड पहले चेक करते हैं कि हमारा पहले साउंड कैसे है और बाद में कैसे आएगा। कैसत भाई तुहाडी नज़र है कि सच्ची नीयत ते सच्चियां हस्तियां दे सदा प्यार सलामत रांदेन ते अल्लाह फोड़ भी छोड़े दिल दे विच दिलदार सलामत। जैसा कि आपने चेक किया कि आवाज़ इस तरह है, तो अब हम इसको आवाज़ को भी बेहतरीन बनाएंगे और इसके बैकग्राउंड साउंड भी लगाएंगे। तो यहाँ पे हम आते हैं, यहाँ पे हम मीडिया पे क्लिक करेंगे और जहाँ से हम अपना बैकग्राउंड साउंड आपने पहले डाउनलोड करके रखना है। जहाँ से ये मेरे पास बैकग्राउंड साउंड है, ये वीडियो में है, तो इसको ऑडियो में कन्वर्ट करने के लिए आपने इस साइड पे स्क्रॉल करना है, और ये जो सबसे एंड पे आ रहा है जनाब आइकन, इस पे क्लिक करना है। तो यहाँ से ये हमारा ऑडियो में हो जाएगा। जहाँ पे आपने इस पे प्रेस करके वीडियो को डिलीट कर देना है। तो हमारे पास साउंड आ गया है। तो हम सबसे पहले अपनी वीडियो के वॉल्यूम को हाई करते हैं। यहाँ पे अपने वॉल्यूम को फुल कर लेना है, ऑडियो पे बैक करना है, फिर आपने थोड़ा नीचे स्क्रॉल करके इस पे आ जाना है। जहाँ पे हम जनाब R&B सिलेक्ट करेंगे, फिर बैक पे आ जाएंगे। यहाँ से हम थोड़ा अपना और साउंड बढ़ाएंगे, क्योंकि मैं थोड़ा धीमे बोल रहा था तो इस वजह से आवाज़ जो है ना सही नहीं आ रही थी। जहाँ तक मैंने बोला है फिर यहाँ पे आ जाते हैं, जहाँ तक हम कर लेते हैं इसको फुल। ठीक है। इसके बाद फिर दोबारा आ जाते हैं, इस पे क्लिक करते हैं, यहाँ पे हम सिलेक्ट करते हैं जनाब क्रश। ठीक है। तो क्योंकि हमारे अपना जो साउंड है उसके बाद थोड़ी कम है, तो यहाँ से हम बैकग्राउंड साउंड की आवाज़ थोड़ी कम कर देंगे ताकि हमारी अपनी आवाज़ जो है ना वो
सही समझ आए। यहाँ पे आएंगे, यहाँ पे आके हम सिलेक्ट करेंगे नाइफ, इसको बैक करते हैं, सिलेक्ट करें, सिलेक्ट एंड प्ले हेड पर क्लिक करेंगे। हो गया जनाब। यहाँ से हम थोड़ी वीडियो भी कट करेंगे इसी तरह। जहाँ से हम अपना मैक्सिमम साउंड रखेंगे 30 आ जाओ भाई। हो गया जनाब 30। तो पहले आपने वीडियो चेक की, अब दोबारा चेक करें कि किस तरह वीडियो बनी है। यसद भाई थोड़ी नज़र है कि सच्ची नीयत ते सच्चियां हस्तियां दे सदा प्यार सलामत रहंदे ते अल्लाह फोड़ भी छोड़े दिल दे विच दिलदार सलामत रहंदे। कुछ नक्शे काविश अखियां विच हंजुआर सलामत। जैसा कि आपने देख लिया है कि हमारा बैकग्राउंड साउंड बिल्कुल मुकम्मल है। यहाँ पे आपने, अब हम वीडियो को सेव करेंगे, यहाँ पे आपने प्रेस करना है, ठीक है। यहाँ पे प्रेस करें और यहाँ से एक्सपोर्ट कर दें। तो यहाँ पे हमारी वीडियो सेव हो गई है। तो अगर मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको लाइक सब्सक्राइब कर दें, बहुत शुक्रिया। और कमेंट में बता दें कि वीडियो कैसी लगी है। और इसके रिलेटेड अगर कोई और वीडियो आप चाहते हैं कि इस रिलेटेड बना दें तो मैं उस पर बनाऊँगा, तो आप कमेंट में बता सकते हैं।